यो गाइस, कैसे आप सभी लोग हमारी नई वाली वीडियो में। आज हम खेलने जा रहे हैं कार रेस गेम। तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं। चलो अब मेरा गैरेज दिखा देता हूँ। ये है हमारी कार कलेक्शन। तो मैं BMW लेने जा रहा हूँ क्योंकि वो अच्छे है रेस के लिए। तो चलो हम प्ले दबा के चले जाते हैं रेस में। तो गाइस रेस आ गई है। तो गाइस हम ये वार्म अपिंग इंजन हो रहा है। तो गाइस काउंटडाउन खत्म हो गया है। चलो गाइस हम चलते हैं। कार रेस में। तो इस बार हम लेने वाले हैं निसान GTR। हाँ गाइस, हम लेने वाले हैं निसान GTR। ये रही हमारी निसान GTR। चलो गाइस हम स्टार्ट करते हैं। हम फिर से वही रेस में जाने वाले हैं। तो गाइस मैंने प्ले दबा दिया। तो गाइस रेस आ गई है। तो वार्म अप करेंगे हमारे इंजन। गाइस थोड़ा सा लोड होने के बाद हमारा गेम स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा सा लोड हो रहा है। 3 काउंटडाउन स्टार्ट होगा है और काउंटडाउन खत्म हो गया।
हमको मिला है गोल्ड। कितना मिला है हमको गोल्ड? हमको 360 मिला, एक्सपी 100। तो चलो गाइस यहीं पर ही एंड करते हैं। तो लाइक सब्सक्राइब करके जाना गाइस।